क्या आपको पता है आपको हिचकी क्यों आती है? हिचकी यानी हिक्कप्स ये तब होते हैं जब लंग्स के नीचे एक मसल डायफ्राम अचानक जर्क करता है। जब भी हम कुछ फास्ट खाते हैं, पीते हैं या स्ट्रेस लेते हैं, तब स्टमक डायफ्राम को प्रेस कर देता है और हिक्कप्स की आवाज़ आती है। जब डायफ्राम जर्क लेता है तो हवा तेज से वोकल कॉर्ड्स तक पहुंचती है और वो एकदम बंद हो जाती है। इसी वजह से वो आवाज़ आती है हिक्कप्स की। बट टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, दिस इज़ वेरी हार्मलेस एंड इट्स जस्ट फॉर मिनट्स।